मैं अपने पीसी में अभी रैम अपडेट कर रहा हूँ। अभी देखिए DDR3 का 8 GB का है, सही है ना, 1600 mAh का, जिसमें मैं इसमें इंस्टॉल करूँगा, दो रैम करूँगा 8 GB का। उसके बाद में अभी इसका पावर देखते हैं। अभी जस्ट मैंने ये ऑनलाइन किया था, ये आ गया है मेरे को। अभी ये देखिए बहुत ही मस्त है, 8 GB के 2 रैम है, इसमें मैं अपडेट करूँगा। और उसके बाद में फिर मैं अभी दिखाऊँगा, एक मैंने कीबोर्ड ऑनलाइन किया है। अभी कीबोर्ड को अनबॉक्सिंग करेंगे, उसके बाद देखेंगे। पहले मैं इसको इंस्टॉल करता हूँ 8 GB के 2 रैम, उसके बाद देखते हैं पीसी का क्या होता है।